अस्सलाम वालेकुम गाइस। आज जम्मू में बहुत ज़बरदस्त धुप सी गर्मी सी दिन है और लोग अपनी अपनी सफाई करने सन। ये तुस तकी लो अपनी अपनी बेचारे आज गर्मी भी सी धुप भी सी सफाई शुरू सी। ये तुस तकी सकने वाला हाथ क्या हुई नहीं सी। बुरा हाल है ना इधर सिदरा विच, बहुत ज़्यादा बुरा हाल तुस तकी सकने हो। फ्रिज ओह ओह ओह, अल्लाह ने शुक्र है कि मौसम थोड़ा ठीक हुई आ, मलबा तकी सकने हो। बहुत ज़बरदस्त धुप सी अज, लोग बेचारे अपने अपने कम्मा लगे न सन। जम्मू सिदरा।